वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एवरी जॉब्स। आज कुछ न्यू जॉब आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो है अर्जेंटली रिक्वायरमेंट है फॉर कुवैत। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट है। इनको सबसे पहले इनकी ज़रूरत है HVAC टेक्नीशियन चाहिए इनको। इसके अलावा इनको लिफ्ट टेक्नीशियन की ज़रूरत है। डक्ट इंसुलेटर चाहिए इनको कुवैत के लिए, और डक्ट फिटर की भी ज़रूरत है। इसके अलावा इनको चाहिए पाइप फिटर कुवैत के लिए। इसके साथ इनको चाहिए प्लम्बर के अलावा इनको पाइप फिटर की ज़रूरत है FF। इसके अलावा इनको चाहिए इलेक्ट्रीशियन, हैवी ड्राइवर भी चाहिए इनको, जिनके पास कुवैती लाइसेंस मौजूद हो, हैवी ड्राइवर वो चाहिए इनको। ये वैकेंसीज़ तमाम जो वैकेंसीज़ है ये इंडिया में मौजूद हैं। इंडिया में ये मौजूद हैं तमाम वैकेंसीज़। नीचे इनका ईमेल ID दिया गया है। अपन अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स इनके मेल एड्रेस पे मेल करें और मज़ीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर रब्ता करें। ये तमाम वैकेंसीज़ दोबी तलाव मुंबई में मौजूद हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप इनका व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप इनके व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें और अपनी मुतलका फील्ड में इंटरव्यू देकर ये जॉब कुवैत में हासिल करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर न्यू जॉब की अपडेट आपको मिलती रहे। शुक्रिया।